अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके हीटर के अंदर भी एरर कोड 11 आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो आपने किन किन चीज़ों को चेक करना है। ये दोस्तों सेंसर्स के मुतल्लक एक वीडियो है। ये एक सीरीज़ का एक पार्ट है। तो अगर आपने दोस्तों पूरी सीरीज़ देखनी है तो हमारे चैनल पे इसके और भी पार्ट्स अपलोड हो चुके हैं बाकी सेंसर के बारे में, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों एरर कोड 11 आ रहा है। मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि ये इशू क्या होगा जिसकी वजह से ये आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने गैस भी, ये आप पाइप देख सकते हैं, लगा रखी है गैस भी। ये दोस्तों आप देख सकते हैं आग भी लग गई है। और यहाँ पे ये दोस्तों आग लग गई है, उसके बावजूद भी इसका ये जो इग्निशन है वो बंद नहीं हो रहा। तो अगर ऐसा भी आपके साथ भी हो, इग्निशन लंबे टाइम तक चलता है या बंद नहीं होता बिल्कुल भी और एरर देता है, तो आपने दोस्तों ये फ्रंट वाला जो सेंसर है, ये सामने से जो सेंसर इसके अंदर लगा हुआ है, इसको चेक करना है। ये फॉल्ट इसी का हो सकता है, क्योंकि लंबे टाइम तक अगर इग्निशन चल रहा है तो वो इसलिए चल रहा है कि आपका ये जो चैम्बर के अंदर आग जो है वो नहीं लगी। तो अब दोस्तों इसको चेक किस तरह करना है, आपने ये खोल लेना है। इसके सामने दो पेच लगे हुए होते हैं और यहाँ पे एक जैक, सबसे ऊपर जैक लगा होता है इसका। तो किसी का थोड़ा नीचे भी होता है, किसी का ऊपर भी होता है, लेकिन ज़्यादातर ये सबसे ऊपर वाला जैक ये फ्रंट वाले सेंसर का होता है। तो आपने दोस्तों इसको चेक करना है, हीटर को ऑन करना है, हीटर आग लगाएगा। और इसको सेंसर की मैं आपको रीडिंग भी दिखा देता हूँ। इसको आपने जब चेक करना है तो बाकी सेंसर आपने सारे कंटिन्यूटी पे चेक करने हैं या रीडिंग चेक करनी है उनकी रेजिस्टेंस पे। इसको आपने दोस्तों डीसी वोल्टेज पे चेक करना है। ये यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने इसको वोल्टेज पे सिलेक्ट किया है जो कि डीसी वोल्ट है। तो मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। अब दोस्तों ये हीटर चल रहा है और मैं यहाँ पे इसको चेक कर रहा हूँ। तो कोशिश करें कि आप तारें निकाल के चेक कर लें। अगर तारें नहीं निकल रही तो जहाँ से 329 की तार फ्रंट से इसमें घुसाएंगे तो भी आप चेक कर सकते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि ये जैक खोल के इसकी तारें निकाल लूँ। ये तो दोस्तों नहीं निकल रही, इसलिए मैं यहाँ से फ्रंट से इसमें 329 की तार घुसाता हूँ ताकि इसकी रीडिंग चेक कर सकें। तो ये दोस्तों मेरे पास 329 की तार है जो मैं इस जैक के अंदर घुसा के तो चेक करने वाला हूँ। ये दोस्तों मैंने घुसा दिया। अब मैं हीटर को ऑन करूँगा। आप इसको निकाल के लाइटर से भी गर्म कर सकते हैं। अब चूँकि मेरा हीटर में आग लग रही है तो मैं इसको ऑन करके यहाँ पे वोल्टेज चेक करूँगा। ये दोस्तों आप चेक कर सकते हैं, वोल्टेज आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ने शुरू हो गया है। अगर दोस्तों आपके भी हीटर में इस तरह से वोल्टेज बढ़ने शुरू हो जाएं तो इसका मतलब आपका हीटर ठीक है। अब दोस्तों जैसे ही मैंने इसको ऑफ़ किया, वोल्टेज कम होने शुरू हो गया। तो ये इस तरह आप सेंसर चेक कर सकते हैं। अगर वोल्टेज आपके बढ़ नहीं रहे हैं तो आपका हीटर का ये सेंसर जो है ये ख़राब है। अब दोस्तों ये सेंसर अगर ख़राब हो जाए तो नया लेने से बेहतर है कि आप इसको खुद ही, एक और सेंसर मिलता है सस्ते में, वो आप लगा के चेक कर सकते हैं। उससे भी ट्राई कर सकते हैं, वो आपका सस्ते में काम हो जाएगा। तो उसका भी मैं आपको तरीका बता देता हूँ। तो दोस्तों आपने मार्केट जाके इस तरह का ये जो गीज़र का पायलट होता है उसका ये सिर्फ ये वाला सेंसर ये आपने लेके आना है। ये आपको एक तार सी मिलेगी। इसको आपने यहाँ कहीं से भी ट्यूब कटर, जो फ्रिज एसी वालों के पास होता है, ट्यूब कटर की मदद से काट लेना है।
अगर आप चाहें तो ये जो प्लास कटर होता है इसकी मदद से भी काट सकते हैं। तो इसके अंदर दोस्तों आपको 2 तारें मिलेंगी। जिस तरह से यहाँ पे ये दोनों तारें अलग अलग आ रही हैं, इसके अंदर ट्यूब के अंदर एक तार है और उसके ऊपर टेफ्लॉन टेप लगी होगी और फिर ये ऊपर ट्यूब चढ़ी हुई है। तो उन दोनों तारों को आपने अलग अलग करके इंसुलेट कर लेना है। उसके बाद उनको टांका लगा लेना है इस जैक के साथ। आप प्लस माइनस अगर सीधी लगाएंगे तो भी कोई मसला नहीं, अगर उल्टी लगाएंगे भी तो भी कोई मसला नहीं, आपका सेंसर काम करना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। अगर दोस्तों आपका ये सारा कुछ करने के बाद वोल्टेज भी चेक हो गए, सेंसर भी तब्दील हो गया, फिर भी ऑन नहीं हो रहा, तो ये जैक के आप पीसीबी में चेक करें कि कहीं से डैमेज नहीं है इसका करंट। अगर यहाँ पे करंट डैमेज है तो भी आपका मसला हल नहीं होगा। ये दोस्तों यहाँ से करंट लेता है और फिर एक सेंसर होता है जो कि इसको ऑन करता है। तो यहाँ पे मैंने इसकी जैक लगा दिया है, तो मैं चेक करता हूँ कि अभी ऑन हो रहा है या नहीं। तो आग लग गई है यहाँ पे हमारी, और ये दोस्तों आप देख सकते हैं कि हीटर हमारा ऑन हो चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में भी। और अगर दोस्तों आपको किसी और सेंसर के बारे में मालूमात चाहिए हो तो आप हमारे चैनल को विज़िट करके वहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में नए से ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जम्बर थिंग्स को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।